हेलो फ्रेंड्स, आज मैं निमकी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए हमने 2.5 कप मैदा में पहले 1 टीस्पून मंगरेला ऐड किया और फिर 1 टीस्पून अजवाइन, फिर नमक स्वादानुसार, लगभग 3 टेबलस्पून रिफाइंड। इसे अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और फिर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके एक टफ सा डो बना लेना है, बहुत सॉफ्ट नहीं, थोड़ा कड़ा सा। हमारा डो हो गया है तैयार। अब इसकी छोटी छोटी लोई काट के रख लेंगे। यहाँ हमने कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल गर्म करने चढ़ा दिया है। अब लोई बेलकर निमकी काट लेते हैं। इसे हमें थोड़ा पतला बेलना है। अब इसे छोटे छोटे पीसेस में काट लेते हैं। इसकी थिकनेस लगभग इतनी होनी चाहिए। तब तक इधर हमारा रिफाइंड हो गया है गरम, तो इसमें हम लोग निमकी ऐड कर देंगे। इसे मीडियम आंच पे पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। ये निमकी हो गया रेडी, तो इसे छान कर निकाल लेते हैं। इसे कर लेते हैं गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब।